दोस्तों स्टेशन मास्टर ने ट्रेन को करीबन 15 मिनट तक रुकवा कर रखा सिर्फ एक लड़के के लिए। दरअसल दोस्तों हुआ कुछ ऐसा कि लड़का ट्रेन में सफर कर रहा था और रात में जैसे ही ट्रेन रेलवे स्टेशन पर रुकी वो लड़का ट्रेन से उतरकर पानी लेने चला गया। तब तक ट्रेन बिना हॉर्न दिए खुल गई। फिर लड़का पीछे मुड़कर देखा तो उसकी ट्रेन जा रही थी। भागकर पकड़ने की कोशिश की लेकिन ट्रेन स्पीड में थी और निकल गई। दोस्तों लड़का काफी घबरा गया और रोने लगा क्योंकि उस ट्रेन में उसका सारा सामान था और लड़का काफी परेशान हो गया था और उस टाइम रात के 2 बज रहे थे। फिर लड़का सोच में पड़ गया कि आखिर करूं क्या। फिर लड़का रोते हुए अपनी सारी कहानी उस रेलवे स्टेशन के स्टेशन मास्टर को जाकर बताता है। फिर स्टेशन मास्टर ने उसकी बात सुनकर थोड़ा भावुक हो गए। फिर स्टेशन मास्टर ने अगले रेलवे स्टेशन मास्टर को फोन किया और फिर उस लड़के को बोला कि